हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय ब्लॉग अंशु की मस्ती में। तो आज हम आपको दिखाने वाले ताऊ जी कितने सारे पटाखे लाए हैं। भाई मैं भी दिखाता हूँ, चलो। जोड़े बनाए हैं। ये है हमारा थॉर वाला स्काई शॉट, जिसके अंदर ये है, इतना बड़ा स्काई शॉट है ये। और अभी यहीं पर ये है चक्री, इसके अंदर होते हैं। और ये है, क्या है ये, पेंसिल जो होती है वो वाली, इसके अंदर हम डोर बनाए हैं। ये है बिजली, ये भी बिजली। अभी आया हमारा दूसरा तरफ, 2 मिनट खोल के आया हमारी और फुलझड़ी दिखा दो गाइस। हम ये हमारी इतनी सारी फुलझड़ी 12 फुलझड़ी है, 12 में अंदर से 2 एक साथ आई है फुलझड़ी। ये 1 2 3 4 5 6 7 फुलझड़ी है। स्काई शॉट्स है। मेरी फुलझड़ी लंबी, ये भी स्काई शॉट है, सबसे बड़ी लंबी है, बट हाइट से यहाँ देखो। स्पेशल सेंचुरी देखते क्या है, पता नहीं क्या है। हमारे दिनों में तो नहीं आते हैं, बट अभी तो हमारे दिन चल रहे हैं भाई, अभी तो आ रहे हैं। मम्मा के दिनों में नहीं आते थे, उनकी तो गन होती थी छोटी सी, उसमें पेपर वाई गन होती, तो मैं पता नहीं क्या था। अरे वो होता चटपट, कैन छटपट। ये गाइस स्पेशल सेंचुरी इतनी बड़ी लड़ी है। ओ लो, पता नहीं कितने वाली लड़ी है ये। एक बार निकाल के दिखा दो। ऐसे कपड़े से बन के आए। ये है बड़ा वाला नार, जिसके हम 3 डब्बे लाए। अब हम इसको ले जाते हैं नीचे और जल्दी से हम आपको रात करने का वेट करते हैं। तब तक आप फिर हम फोड़ेंगे इसको, आप देख रहे थे तो कैसे धमाका होगा। रात के ब्लॉग में। रात हो चुकी है, अब हम आपको पटाखे फोड़ने आ चुके हैं। अब आप देख सकते हैं कितने सारे जा रहे हैं। तो ये अनार बम जला दिया, आइए देख सकते हैं। यहाँ पर सब खुशियाँ बना रही है दीपावली के। ये देखो इतनी बड़ी रेडी लगा दी। गाइस हमने सारे पटाखों का धुआं बना दिया है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। गाइस आपको कैसा लगा हमारा ब्लॉग? बाय बाय, लाइक करें।